आप देख रहे हैं भारत की रफ्तार 24। ट्रेन से कटकर अज्ञात युवक की हुई मौत। शुक्रवार की दोपहर गांव अलापकशपुर रेलवे फाटक रेलवे लाइन पर एक अज्ञात युवक की ट्रेन से कटकर दर्दनाक मौत हो गई। सूचना मिलने पर रेलवे पुलिस मौके पर घटनास्थल पर पहुंची और शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। आरपीएफ इंचार्ज आशीष कुमार ने बताया कि घटना की सूचना मिलने पर रेलवे पुलिस और ब्रिजघाट पुलिस मौके पर पहुंची और शव की शिनाख्त करने का प्रयास किया गया, लेकिन शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है। मोनू शर्मा की रिपोर्ट।